सुभान अल्लाह, एक हदीस में आता है कि अल्लाह ताला ना मुस्कुराते हैं उस बंदे के ऊपर। क्यों मुस्कुराते हैं? जो बंदा रात को उठकर नमाज पढ़ रहा होता है और अल्लाह ताला से कुछ मांगता है, तो अल्लाह ताला ना मुस्कुराते हुए फरिश्तों से पूछते हैं कि मेरा बंदा क्या मांग रहा है। इसने अपना बिस्तर छोड़ के, अपना आराम छोड़ के, इसने ठंडे पानी से वुज़ू किया, मेरे सामने खड़ा हुआ, ये चाहता क्या है? तो फरिश्ते कहते हैं, ए अल्लाह, ये आपकी रज़ा चाहता है, ये जहन्नम से बचना चाहता है। तो अल्लाह ताला मुस्कुराते हैं इस बंदे के ऊपर। अल्लाहु अकबर। यानी हमें ये मुस्कुराहट ज़्यादा महबूब होनी चाहिए, बजाय इसके कि हम अल्लाह ताला को नाराज़ करें और लोगों को जो है खुश करने के पीछे जो है हम हलाल हराम की तमीज़ छोड़ दें।